आधा में से दोनों को खिलाइएगा, सवेरे कर ले, आधा में से दोनों को खिलाइए। यहीं पे खड़ा हो। 4 टाइम खिलाना, अब एक टाइम खिला दिए, 3 टाइम आपको खिलाना। ऐसे ही तो हो रहा था उस टाइम भी। फोन आ गया ना। अभी हम लोग SJY दीदी के बकरी को बधियाकरण करवाने आए हुए हैं बैंक अभी पशु शक्ति दीदी के साथ। अभी बच्चे का बधियाकरण होगा मशीन तकनीक के द्वारा, चपुआ विधि कहते हैं दीदी को। और जब भी करना है मशीन द्वारा करना है, चपुआ चिड़वा नहीं। हमारे के भाग गए संपत्ति देवी के हो गया। हाँ चल रहा है।